जो एवी देखा तो थोड़ा स्टूडियो में किस तरह से रिकॉर्ड किया जाता है। जैसे कि मैं आप लोगों को क्रोमा वीएफएक्स एडिटिंग के बारे में बता रहा था, तो जो फॉली की मैं बात कर रहा था, तो आपको थोड़ा सा 2-3 लाइव डेमो भी देता हूँ कि फॉली स्टूडियो में या फिर एक्चुअल में प्रॉपर वे में किस तरह से रिकॉर्ड किया जाता है। कोई बता सकता है ये कौन सी जगह है? राइट, कबाड़ खाना है। मतलब देखिए हमारे लिए कबाड़ भी कितना यूजफुल है, तो गौर कीजिएगा। तो ये गाड़ी गिरने का सीन इस तरह से फॉल इफेक्ट। हाँ जोरदार लगा है, लेकिन उतना जोरदार लग नहीं सकता, लेकिन हमको साउंड में देना होता है। ओके, तो जैसे कि ये है चाटे का साउंड। ये शोले मूवी की धन्नो है, धन्नो बसंती की धन्नो। क्या कहा? तो बेसिकली इसी तरह से फॉली इफेक्ट दर्शाए जाते हैं। अभी मैंने आपको स्पेशली मेंशन किया इसलिए आपका गौर किए होंगे। तो अगली बार आप जो मूवी देखोगे तो आपके दिमाग में जरूर आएगा कि ये भाई किस उटपटांग तरीके से आवाज निकाली होगी, राइट। तो विजुअल्स का पार्ट हो गया, डबिंग हो गया, फॉली हो गया। इसके बाद और एक पार्ट बचता है जिसके बिना खास करके हमारी इंडिया की फिल्में अधूरी है। कोई बता सकता है क्या? राइट, सॉन्ग्स, म्यूजिक्स। तो सबसे पहले म्यूजिक की बात करते हैं। जो अपना फर्स्ट गोल्डन एरा था, उस टाइम में म्यूजिक किस तरह से बनता था, जैसे आप लोग बैठे उसी तरह से पूरी इंस्ट्रूमेंट टीम बैठती थी, अपना अपना अलग अलग इंस्ट्रूमेंट लेके, मतलब ढोलक वाला हो गया, तबले वाला हो गया, जो भी ऑर्गन होते थे। फिर क्या होता था कि म्यूजिक डायरेक्टर होते थे, धुन तय की जाती थी। फिर रिकॉर्ड करने के लिए क्या होता था, एट द टाइम सभी इंस्ट्रूमेंट टीम को वो धुन बजानी होती थी। हम मैन्युअली रिकॉर्ड करते थे। अगर एक आधा भी आगे पीछे हो गया तो फिर से स्टार्टिंग से चालू। मतलब ये दिक्कत भरा इतना काम था उस टाइम में। हमें कई बार म्यूजिक रिकॉर्ड करने के लिए 4-5 महीने भी कम पड़ जाते थे। आज के टाइम में 1-1.5 महीने में अक्षय कुमार सर पिक्चर खत्म कर देते, लेकिन उस टाइम में हमें सिर्फ गाने का म्यूजिक बनाने के लिए 5-6 महीने भी लग जाते थे। और अभी के टाइम में थोड़ा सा टेक्निकल सपोर्ट आ गया है। जैसे कि आप यहाँ पे राइट साइड में देख पा रहे हो, तो ये रिकॉर्डिंग स्टूडियो है आगे। तो अंदर आपको मशीन दिख रही होगी, लाइट्स लगी हुई। तो उस तरह से ट्रैक रिकॉर्ड मशीन्स होते हैं, जिसमें वो ऑपरेट करने वाले भी साउंड इंजीनियर्स होते हैं। तो इस तरह की मशीन की कीमत 1-1.5 करोड़ से भी हाई होती है। स्टार्टिंग रेंज उनकी 1-1.5 करोड़ से। तो साउंड इंजीनियर्स होते हैं, अलग अलग इंस्ट्रूमेंट टीम अपनी धुन बेचते हैं। म्यूजिक डायरेक्टर होता है, फिर साउंड इंजीनियर के साथ मिलकर जिस हिसाब से चाहिए पिच अप डाउन करके साउंड इफेक्ट या फिर मॉड्यूलेट करता है। तो और एक इस मशीन का और एक फायदा है, आज के टाइम में हमारे फिल्में कितने रियलिस्टिक हो गए, राइट। मतलब हम थिएटर भी लाइव एक्सपीरियंस लगते हैं। MXD, 4DX, ScreenX, IMAX जैसे स्क्रीन्स आ गए। हालांकि इंडिया में अभी हर जगह पे डेवलप नहीं हुए, मुंबई में है अवेलेबल। कुछ ना सही आपने 3D में तो फिल्म जरूर देखी है एखादी, राइट। कोई ना कोई फिल्म आपने 3D में देखी है। तो 3D में थर्ड डायमेंशन विजुअल की तरह कभी आपने गौर किया कि साउंड भी आपको उसी तरह से बीट करता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर थर्ड डायमेंशन में राइट से लेफ्ट कार पास हो रही है या फिर गन फायर हो गया, बुलेट पास हो रही है, तो वो जब तक राइट साइड में आपको साउंड इफेक्ट भी राइट ईयर में ही फील होता है, लेफ्ट में कुछ फील नहीं होता है। जब वो पास हो जाता है तो लेफ्ट ईयर में फील होता है। तो ये तो नॉर्मल इफेक्ट हो गया। अभी इसी तरह से मतलब 4DX थिएटर्स जो होते हैं, जिसमें आपको टोटली लाइव एक्सपीरियंस मिलता है। अगर कोई बारिश का सीन हो रहा है तो आपके ऊपर लिटरली बारिश के छींटे भी उड़ाए जाते हैं। मतलब ऐसे रियलिस्टिक पूरा सीन होता है। विजुअल्स के हिसाब से आपकी चेयर्स भी मूव करते हैं। तो वो जो टेक्निक है, वो जो साउंड इफेक्ट होते हैं सराउंडिंग, वो उस तरह के साउंड इफेक्ट भी इसी तरह के मशीन्स में लिए जाते हैं। तो ये हो गया म्यूजिक का पार्ट। अभी आते हैं सॉन्ग्स पे। तो सॉन्ग की बात करूं तो आप लोगों को शायद ही पता होगा, मतलब हमारा अगर कोई फेवरेट सॉन्ग होता है तो हम उसका क्रेडिट ज्यादा से ज्यादा किसे देते हैं? सिंगर, म्यूजिक डायरेक्टर, लिरिक्स राइटर, खत्म। लेकिन इसके वाला और एक अहम इंसान होता है, एक आदमी का उसमें सहयोग होता है, जिसके बिना गाने बन ही नहीं पाते। लेकिन हमने उस पर कभी गौर भी नहीं किया, तो अप्रिशिएट बहुत दूर की बात है। तो मैं बताता हूँ कैसे। जैसे कि आज के टाइम में रियलिटी शोज बहुत आ चुके हैं, राइट। इंडियन आइडल, सारेगामापा जैसे, उसमें कंटेस्टेंट आते हैं अपनी खूबसूरत आवाज लेकर और बाद में एज एक खूबसूरत सिंगर के रूप में उभरते हैं। जैसे कि नेहा कक्कर, आप सभी को पता है, वो एज ए सारेगामापा कंटेस्टेंट आई थी और अभी वो अच्छी खासी फीमेल सिंगर है। लेकिन जो हम उस रियलिटी शोज में गाने सुनते हैं, मतलब कंटेस्टेंट को गाते हुए, वो किस तरह के गाने होते हैं? एक्चुअल में बने बनाए, राइट। मतलब फिल्मों में आ चुके हैं, एल्बम में आ चुके हैं, हमने भी कहीं ना कहीं सुने। तो वो गाने तो हम भी गाते हैं। आवाज अच्छी नहीं हो तो क्या हुआ, चलो कुछ ना सही, बाथरूम सिंगर तो हम 100% है ही, राइट। हम गाना गुनगुनाते तो जरूर है। लेकिन अगर मैं आप लोगों को न्यू लिरिक्स दूं तो आप उसे किस तरह से गाओ? दिक्कत है ना। तो कंपोजर ट्यून बनाना। क्या
कंपोजर ट्यून बनाता है उसकी, तो कंपोजर तो म्यूजिक की ट्यून बनाता है, लिरिक्स को भी तो वही करता है। तो लिरिक्स के लिए अलग से होते हैं डमी सिंगर्स। उसी तरह से जैसे हम म्यूजिक बनाते हैं, म्यूजिक के लिए कंपोजर होता है, तो म्यूजिक डायरेक्टर के साथ ही गाने को किस हिसाब से गाना चाहिए उसके लिए होते हैं डमी सिंगर। तो मतलब हमारा जो फेवरेट सॉन्ग है एक्चुअली में वो सिंगर ने नहीं गाया होता है, वो होते हैं डमी सिंगर। हालांकि ये नहीं कह रहा कि सभी सिंगर्स को ये दिक्कत होती है, बहुत सारे सिंगर्स है जो खुद ही मतलब गाने को किस हिसाब से गाना चाहिए बनाते हैं, लेकिन आज के टाइम में मतलब बिजी शेड्यूल भी होता है, राइट। तो वो गाने को किस हिसाब से गाना चाहिए वो बनाने के लिए मतलब पॉपुलर सिंगर्स को टाइम नहीं होता है, तो उसके लिए भी वो डमी सिंगर्स को ही हायर करते हैं। तो वो डमी सिंगर्स अपने हिसाब से गाना बनाता है, गाना रिकॉर्ड किया जाता है और बाद में फिर वो सिंगर को सुनाया जाता है, फिर वो उसमें अपनी आवाज भरते हैं। तो अगर आपको एग्जांपल दूं तो आशिकी 2 फिल्म का एक खूबसूरत सॉन्ग है सुन रहे हैं ना तो रो रहा हूं में, अरिजीत सिंह का। तो एक्चुअल में उसकी डमी सिंगिंग की थी जुवेन नौटियाल ने। जुवेन नौटियाल अभी के टाइम में एज अ खूबसूरत सिंगर हम सभी जानते हैं, लेकिन उस टाइम में वो ऐसे बैकग्राउंड कंपोजिंग डमी सिंगिंग जैसे ही काम करते थे। तो एक्चुअल में एक ग्रुप ने यहाँ पे अभी लाइव सिंगिंग का थोड़ा सा एक एक्सपीरियंस भी ले लिया है, दूसरा ग्रुप ज्वाइन होने से पहले, राइट। हमारे साथ एक एक्टर जुड़े थे संजय वर्मा जी। तो आप लोग क्या कर सकते हैं अभी जिनका अभी हो चुका है येलो आईडी, राइट, येलो आईडी ने वो सिंगिंग थोड़ा सा एंजॉय किया है, तो आप लोग एग्जिट कर सकते हैं, थोड़ा सा आपका फोटो वगैरह खींच सकते हैं बाहर, और बाजू के राइट साइड को स्टूडियो को ज्वाइन कीजिए, वहां पे आपके लिए हमने लाइव परफॉर्मेंस अरेंज किया है, डांस सिंगिंग कॉमेडी जैसे। तो आप प्लीज वहां पे 5 मिनट में फोटो खींच के ज्वाइन हो जाइए। ये ग्रुप को थोड़ा सा लाइव एग्जांपल मतलब मिल जाएगा कि गाने किस तरह से आपको हटाएंगे। ये है इनका अरमा और इनका नाम है संजय वर्मा। अरे सुनो जरा इधर आओ। यूकी, ये कौन बोला? मैं चंपक पटेल। ये इंदू कहाँ रहती है? चेक दे तो कैश कर लेना चाहिए, कोई कैश दे तो चेक कर लेना चाहिए, और सफर में टाइम पास के लिए बगल वाले से बहस कर लेना चाहिए। तो क्या आप इंदू पटेल? ये चेंज का चाकू है, तुमको कैसे पता? बताइए आप रहते कहाँ? तुम्हारी दुकान का दरवाजा ठीक से बंद नहीं हो रहा था, रिपेयर करवा लिया क्या? अब दरवाजा ठीक करने की जरूरत नहीं है। क्यों भाई? वो मैं आपको अपने हिसाब से बताता हूँ। क्या सिमरन क्या? अच्छा तुम जहन में पैदा हुए थे या कब्रिस्तान में? क्या बकवास हो रहा है? आवाज की दुनिया के दोस्तों, चाहने वालों को संजय वर्मा का प्यार भरा नमस्कार। कैसे हैं सब आप? सब यानी आउट ऑफ मुंबई रहते हैं ना? मैं भी आउट ऑफ रहता हूँ, यानी मैं भी दिल्ली से हूँ। मैं भी एक्टर बनने आया, तो मैं कुछ टीवी शोज बना किए हैं। आप भी दिल्ली से हैं? ओके, आप भी? अच्छा, क्या बात है, इतने सारे दिल्ली है, दिल वालों के कहते ना। लेकिन स्वागत है आप सभी का, संजय वर्मा एक्टर का प्यार भरा नमस्कार। और कैसा लगा आपको बॉलीवुड में आके? सबने सोचते थे अरे फिल्में कैसे बनती है, कैसे होता है, क्या होता है। और जब बचपन में गाना सुना था, है फिल्मी नगरिया तो देख बबुआ, और शहरों में शहर है बम्बई वाह, अरे बात चली है ऐसी वैसी माने बम्बई वाह। जी हाँ, कि कोई बंदर नहीं है फिर भी नाम बांध रहा, चर्च का गेट है लेकिन चर्च है लापता। तो फिल्म यानी मुंबई में आप आए हैं तो भक्तों प्रेम से बोलिए, क्योंकि आप जाते होंगे, वैष्णो देवी जाते होंगे, कहीं जाते होंगे, तो बताते यहाँ पे ये हुआ था, या ये भी हुआ था, या ये हुआ था। तो ये फिल्मी धाम है। यहाँ बच्चे सामने यहाँ एक्टिंग करी थी, धर्मेंद्र जी ने यहाँ शूटिंग करी थी, या केबीसी होता था, या कपिल शर्मा होता है, ऐसे। तो ये फिल्मी धाम है। तो प्रेम से बोलिए ओम, खुल के बोलिए। इस समय आप डायरेक्टर हैं, और नहीं सॉरी, मैं डायरेक्टर हूँ, आप एक्टर हैं। हम बोलो ओम फिल्माए नमः, ओम सिनेमाए नमः, ओम लाइट कैमरा एक्शन नमः, ओम दिल पे कैटरीना कैफ, शाहरुख खान, अमिताभ बच्चन नमः। हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, और ये तालियां तो बजाइए भाई। जब हम तो एक्टर हैं, हमारे तो मुंह खोलने के पैसे होते हैं। अगर जॉनी लीवर को आप खड़ा कर दोगे, हाँ जी आइए जॉनी लीवर साहब, वो चुप हंसाओ, नहीं बात है, अरे नहीं बात है, कमाल करते हो बाबा। तो यानी हम एक्टर पार्टनर में काम